दोस्तों मेरा पापा किधर है? बेटा हम लोग कौन से घर में, तुम लोग पहचान लो। पापा आप तो सेव खाते हो, आप इस वाले घर में है, ये आपको ढूंढ के दिखाता हूँ मैं। अरे पापा इंतजार मत करो, जल्दी निकलो, हम लोग अरे बेटा एप्पल घर पे चल के खाते हैं हम लोग, चल बेटा। और मेरा पापा तो स्ट्रॉबेरी खाता है। पापा आप जल्दी बाहर निकलो, घर पे चलते हैं। पापा कहाँ हो? अच्छा बेटा चल घर पे चलते हैं और स्ट्रॉबेरी घर पे खाते हैं। और मेरा पापा लगता है इस कटहर वाले में। पापा आप जल्दी बाहर निकलो, घर पे चलते हैं, कटहर घर पे खाएंगे। मैं भी निकल गया, चल घर पे कटहर चल के खाते हैं। तो लाइक और सब्सक्राइब करो।